العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. الله الرحمن الرحيم. وناديناه بقول يا موسى إني أنا الله من جانب الطور اسم جبل الأيمن أي الذي يلي يمين موسى حين أقبل من مدين وقربناه نجيا مناجيا بأن أسمعه تعالى كلامه और हमने मूसा को ये कहकर कि या मूसा इन्नी अनल्लाह पुकारा, आवाज़ दी। कोहे तूर की दाहनी जानिब से, मिन जानिब तूरिल अयमन। तूर एक पहाड़ का नाम है। अल अयमन वो जानिब जो हज़रत मूसा के दाहनी जानिब से मुत्तसिल थी। हीन अकबला जबकि वो तशरीफ लाए में मदियना मदियन से। जी जब हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम मदियन से मिस्र तशरीफ ला रहे थे तो ये कोहे तूर मशहूर पहाड़ है मुल्क शाम में और मिस्र और मदियन के दरमियान में वाक़े है और आज भी इसी नाम से मशहूर हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने बहुत सी बातों में उसे इम्तियाज़ और खुसूसियत बख्शी है। अल अयमन ये तूर की ये जो दाहनी जानिब बतलाई गई है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के एतबार से, इसलिए कि जब हज़रत मूसा मदियन से चले थे और जब वो कोहे तूर के जबल तूर के बिल्कुल मुकाबिल पहुँचे तो वो जबल तूर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दाहनी जानिब में था। अल्लाह की तरफ से निदा आई, अल्लाह ने कहा इन्नी अनल्लाह वकर्रबनाहु नजिया मुनाजियन। नजी जो है ये मुनाजी के माने में, और हमने उनको यानि मूसा अलैहिस्सलाम को राज की बातें करने के लिए करीब किया, मुकर्रब बनाया। करब ना हु ज़मीर का मर्जा मैं जैसे तर्जुमे से जाहिर हो गया हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम बि अन अस्माहु ताला कलामहु। अल्लाह ताला ने अपना कलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सुनाया। जी नजी सरगोशी और खुसूसी तौर पर जो कलाम किया जाता है उसको मुनाजात कहा जाता है और जिस शख्स से इस तरह का कलाम किया जाए उसको नजी कहा जाता है। अब यहाँ एक ख़ास बात जो आपको याद रखनी है वो ये है कि
حضرت موسیٰ علیہ نبینا صلات السلام کی اس وحی کو جو راز کی بات کہا، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت اس وحی کے سننے میں کوئی بھی انسان شریک نہیں تھا، صرف اور صرف حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلات والسلام نے ہی اس وحی کو کیا کیا ہے، سنا ہے. جی، اس لیے اس کو وحی جو ہے راز سے کیا کیا گیا ہے، تعبیر کیا گیا ہے. جی، وَوَهَبْنَا لَهُ مِن رَحْمَتِنَا نِعْمَتِنَا أَخَاهُ هَارُونَ بَدَلٌ أَوْ عَطْفُ بَيَانٍ نَبِيًّا حَالٌ هِيَ الْمَقْصُودَةُ بِالْهِبَةِ إِجَابَةً لِسُؤَالِهِ أَنْ يُرْسِلَ أَخَاهُ مَعَهُ وَكَانَ أَسَنَّ مِنْهُ. جی، اور ہم نے موسیٰ کو اپنی رحمت اور عنایت سے، اپنی نعمت سے، عنایت سے ان کے بھائی ہارون کو نبی بنا کر عطا کیا. ہارون ترکیب میں بدل اخاہو سے یا پھر عطف بیان واقع ہو رہا ہے، اور نبیین کے ترجمے سے آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ نبی بنا کر. مفسر فرما رہے ہیں کہ یہ ہارون جو ہے یہ حال ہے نبیین، اور مقصود بالہبا یہی ہے، حضرت موسیٰ علیہ الصلات والسلام کی درخواست کو قبول کرتے ہوئے انہوں نے یہ درخواست کی تھی، ایر سیلا اخاہو معاہو، یا ایر سیلا اخاہو، یا ان کے بھائی ہارون کو ان کے ساتھ نبی بنا کر بھیجا جائے. وکانا، اور ہارون علیہ الصلات والسلام حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ الصلات والسلام سے عمر میں بڑے تھے. جی، حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ الصلات والسلام نے حق تعالیٰ سے یہ درخواست کی تھی کہ میرے بھائی ہارون کو میرا وزیر بنا دے، وجعلنی وزیرا من اہلی، وجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد بھی اذنی و اشرک فی امری. اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کی اس درخواست کو قبول فرمایا اور کہا کہ وَوَهَبْنَا لَهُ، ہم نے ہبا کیا، عطیے میں دیا. ہبا کے لفظی معنی عطیے کے آتے ہیں، تو وَهَبْنَا سے تعبیر کیا گیا ہے کہ ہم نے عطیہ دے دیا موسیٰ علیہ السلام کو ہارون کا. اسی لئے حضرت ہارون علیہ السلام کو ہبت اللہ بھی کہا جاتا ہے. یہ ہارون علیہ السلام کو حضرت موسیٰ کی معاونت اور معاوضت کے لیے دیا تھا، ورنہ حضرت ہارون علیہ السلام عمر میں حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام سے بڑے تھے. وکانا اسن منہ. جی، وذکر فی الکتاب اسماعیل انہ کان صادق الوعد لم یعد شیئا الا وفا به وانتظر من وعده ثلاثة ایام او حولا حتی رجع الیه فی مکانه. جی، اور اس کتاب میں اسماعیل علیہ الصلات والسلام کا بھی ذکر کیجئے. انہو کان صادق الوعد، بلا شبہ وہ وعدے کے بڑے سچے تھے.
لم يعد شيئا الا وفى به, انہوں نے جو بھی وعدہ کیا جس بات کا بھی کیا اس کو پورا کر کے دکھایا. وانتظر من وعده ثلاثه ايام, اور ایک شخص نے آپ سے آنے کا وعدہ کیا تھا تو آپ نے اس کا 3 دن تک ایک روایت کے اعتبار سے انتظار کیا, اور ایک کے اعتبار سے او حولا ایک سال بھر, حتی رجع الیہ فی مکانہ, یہاں تک کہ وہ شخص جو ہے حضرت موسیٰ کے پاس اسی جگہ پر پہنچا جہاں حضرت موسیٰ ان کا انتظار کر رہے تھے, یہ حضرت اسماعیل انتظار کر رہے تھے. وکان رسولا الی جرہم نبیا, اور حضرت اسماعیل علیہ الصلات والسلام رسول تھے قوم جرہم, جرہم کی طرف نبی بنا کر رسول بنا کر بھیجے گئے تھے اور نبی بھی تھے. وکان یامر اہلہ ای قومہ بالصلاۃ والزکاۃ وکان عند ربہ مرضیا, اور حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام اپنے متعلقین کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم کیا کرتے رہتے تھے, اور وہ اپنے پروردگار کے نزدیک پسندیدہ تھے. مرضیاً, اصلہ مردون, مرضیاً اصل میں مردون تھا, تو واو نے دونوں واو کو یا عین دونوں کو یا سے بدلا گیا اور ضمہ کو کسرہ سے بدلا گیا, ضمہ کو کسرہ سے بدلا گیا. جی, تو مردون سے مردین ہو گیا. دیکھیے اب حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا ذکر مکمل ہوا, پھر اس کے بعد حضرت موسیٰ کلیم اللہ کا جو ہے ذکر ہوا, اور اب جو ہے کل میں نے مناسبت آپ حضرات کے سامنے بتلا ہی دی تھی, استقلالی طور پر حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کا ذکر کیا جا رہا ہے. جی, اسماعیل بن ابراہیم, انہ کان صادق الوعد, اسماعیل علیہ الصلات والسلام کے یہاں پر اللہ تبار و تعالیٰ نے 4 جو ہے اوصاف کو ذکر فرمایا ہے, جس میں سے پہلا وصف ذکر کیا گیا ہے کہ انہ کان صادق الوعد, وعدے کے کیا تھے, بڑے سچے تھے. کان صادق الوعد, دیکھو وعدہ وفائی, وعدے کو پورا کرنا, یہ بہت ہی جو ہے بہترین جو ہے اخلاق کی بات ہے, ایسا حسن خلق ہے کہ ہر شریف آدمی اس کو پسند ہی نہیں کرتا بلکہ ضروری سمجھتا ہے, اور اس کے خلاف کرنے کو ایک خسیس رذیل حرکت قرار دیا جاتا ہے. بلکہ حدیث پاک میں تو وعدہ خلافی کو نفاق کی علامت قرار دیا گیا ہے. اذا وعد اخلف, منافق کی 3 علامتیں قرار دی, ان میں سے ایک یہ بھی ہے, وعدہ کرے تو خلاف ورزی کرے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے جتنے انبیاء اور رسول تھے وہ سب صادق الوعد تھے. یہاں خاص خاص انبیاء کے ساتھ ساتھ ان کے خاص خاص اوصاف کو بھی ذکر کیا گیا ہے, تو آپ یہ بات ذہن نشی فرما لیں کہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ صادق الوعد صرف حضرت اسماعیل تھے, بقیہ انبیاء میں صدق وعدہ, وعدے وعدہ وفائی ایفا عہد نہیں پایا جاتا, تو ایسا نہیں ہے.
ये वस्फ जो है हजरत इस्माइल में एक इम्तियाजी हैसियत रखता था। जैसे अभी हजरत ऊपर जो जिक्र हजरत मूसा का उनका मुखलस होना जिक्र फरमाया, तो ऐसा नहीं कि हजरत मूसा अकेले मुखलस थे और कोई दीगर अंबिया मुखलस नहीं थे। ये वस्फ जो है हजरत दीगर तमाम अंबिया में भी है और आम है, मगर चूंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम में ये वस्फ जो है एक इम्तियाजी शान रखता था, एक ख़ास जो है इम्तियाज उनको हासिल था इस सिफत में, इस वजह से उनके साथ इस वस्फ को जिक्र किया गया है। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का सादिकुल वाद होना यानी सिदक़े वाद में इम्तियाज इस एतबार से है कि उन्होंने, जैसे खुद मुफस्सिर जिक्र कर रहे हैं कि जिस चीज़ का वादा अल्लाह से लिया हो या अब्दुल्लाह से इबादुल्लाह से लिया हो, अल्लाह के बंदों से लिया हो, उसे बड़े ही एहतमाम के साथ उन्होंने उसको पूरा किया। जैसे अल्लाह से वादा क्या लिया था, अपने आप को ज़बह करने के लिए पेश कर देंगे, सब्र करेंगे, उसमें पूरे उतरे, 100% कामयाब हुए। मुफस्सिर ने जिक्र किया कि एक शख्स से एक जगह मिलने का वादा किया, वो वक्त पर नहीं आया, तो उसके इंतज़ार में हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, 3 दिन तक वहाँ जो है ठहरे रहे उसी मकाम पर जहाँ मिलने का वादा था। और एक रिवायत के अतबार से हौलन कामिला 1 साल भर उसका इंतज़ार करते रहे। अभी ये ऐसा वाक़ हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी पेश आया, तिर्मिज़ी शरीफ में जो है रिवायत मौजूद है, ऐसा ही वाक़ा 3 दिन तक उसी जगह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इंतज़ार फरमाया, ये मनकूल है। तो बहरहाल वादा वफाई ये हज़रत अंबिया का वस्फ़ ख़ास था, सुलहा में अवलिया में भी ये चीज़ पाई जाती थी, और उन्हीं में क्या तमाम शरीफ इंसान इसको पसंद भी करते हैं और ज़रूरी भी समझते हैं। इसके ख़िलाफ़ करने को ये फासिकों और फाजिरों की जो है खसलत करार दिया जाता है, बल्कि हदीस में तो आता है अलईदतु दैन, वादे को कर्ज जिक्र किया है। जिस तरह कर्ज वाजिबुल अदा होता है, उसकी अदायगी जो है लाजिम होती है, इसी तरह वादा का ईफा उसका पूरा करना भी लाजिम है। लेकिन एक बात याद रखिए, ये ईफाए अहद जो है ये दियानतन वाजिब है, कदान वाजिब नहीं है। आप समझ रहे होंगे बात को, दियानतन ज़रूरी है। आप जो है किसी अदालत में जाकर चारा जुई करें और ज़बरदस्ती वसूल किया जाए, इसको ये सही नहीं। हाँ, दियानतन अलबत्ता ज़रूरी है, कदान नहीं। दूसरा वस्फ जिक्र किया जा रहा है कि वकान रसूलन नबिया, आप जो है रसूल भी थे और कौम जुरहुम की तरफ आपको जो है रसूल बनाकर भेजा गया था। कल भी ये बात आई थी, जुरहुम एक कबीला था जो वादी मक्का में पानी की वजह से वहीं पर ठहर गया था और मुकीम हो गया था, और फिर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की शादी भी उन्हीं कबीले की एक लड़की से जो है हो गई थी जी। और नबी भी थे, कल भी आपको रसूल और नबी के माबैन क्या फ़र्क होता है हजरत थानवी अलैहिर्रहमा के हवाले से आपको बताया गया कि जहाँ तकाबुली शक्ल हो वहाँ पर भी जो है, जैसे मैंने बताया था कि वहाँ नबी को ख़ास करेंगे शरीयत साबिका की तबलीग के साथ जी। और एक वस्फ जिक्र किया जा रहा है, कान यामुरु अहलहू, और अहलहू की तफसीर में मुफस्सिर ने कहा कौमहू, उमूम तामीम करार दी। क्या है उमूम बताया कि जो है कान यामुरु अहलहू कि वो अपने मुतालिकीन को जो है हुक्म दिया करते थे जी, नमाज का और ज़कात का। भाई यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि हर मुसलमान के ज़िम्मे ज़रूरी है कि अपने अहलो आयाल को जो है नेक कामों की हिदायत करे। कुरान में खुद अल्लाह ने कहा कू अनफुसकुम वाहलीकुम नारा,
कि अपने आप को और अपनी औलाद अपने अहलो आयाल को आग जहन्नम की आग से बचाओ। इसमें हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की क्या खसूसियत? तो याद रखिए कि ये हुक्म अगरचे आम है और सारे ही मुसलमान इसके जो हैं मुकल्लफ हैं, मगर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के अंदर जो है बतौर एहतमाम और इंतज़ाम के आप बड़ी जो है इम्तियाजी शान रखते थे। जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये खुसूसी हिदायत मिली थी, वह अनज़िर आशीरतकल अक़रबीना, जी। और एक बात याद रखिए कि अंबिया की जो बैसत होती है वो पूरी कौम की हिदायत के लिए होती है और उनको मबूस किया जाता है, वो अपनी सारी कौम को पैगाम पहुंचाते हैं। तो यहाँ अहलो आयाल की खसूसियत में क्या हिकमत है? तो इस सिलसिले में ये बात जहन में रहे कि पैगंबराना दावत के जो उसूल हैं उन उसूलों में से ख़ास उसूल ये भी है कि जो हिदायत आम मखलूक को दी जाए उससे पहले अपने घर वालों से उसका आगाज़ किया जाए, घर वालों से उस तबलीग उसकी तबलीग की इब्तिदा की जाए। इसे अपने घर वालों को उसका मानना और मनवाना नस्बतन दूसरे लोगों के आसान भी होता है और निगरानी भी हर वक्त की जा सकती है। जब एक अपने घर वाले उसको जो है इख्तियार करेंगे और उसमें वो रसूख और पुख्ता हो राशिक हो जाएंगे पुख्ता हो जाएंगे, एक दीनी माहौल पैदा हो जाएगा और दावत को आम करने में जो है मदद मिलेगी, दूसरों की इसलाह करने में जो है बड़ी जो है तकवियत मिलेगी। तो याद रखिए इसलाह खल्क के लिए सबसे ज़्यादा मौसर चीज़ एक दीनी माहौल का वजूद में लाना, सबसे ज़्यादा मौसर एक सही और दीनी माहौल का पैदा करना। जब एक सही और दीनी माहौल पैदा हो जाता है तो तजर्बा इस बात का शाहिद है कि हर भलाई या बुराई तालीम और ताल्लुम और इफ़ाम और तफ़ीम से ज़्यादा माहौल के ज़रिए से फैलती भी है और बढ़ती भी है। माहौल का बड़ा दखल होता है। आजकल जैसे तालीम है, ताल्लुम का सिलसिला है, इफ़ाम तफ़ीम का सिलसिला है, इनसे भी ज़्यादा मौसर चीज़ जो है वो माहौल है। माहौल से चीज़ फैलती भी है और बढ़ती भी है। देखिए और एक बात जहन में रहे कि यहाँ पर बिसलाती व ज़कती दो ही इबादतों का जिक्र किया गया, तो तख़सीस जो है नमाज की और ज़कात की बैतबार एहतमाम के है, बैतबार इन्हिसार के नहीं है। वो दीगर अहकामात का भी जो है हुक्म देते थे लेकिन खुसूसन नमाज का और ज़कात का जो है ये ख़ास तौर से क्या करते थे, हुक्म दिया करते थे, जी। उसके बाद वकान عند ربه مرضيا और वो अपने रब के नज़दीक क्या थे, पसंदीदा थे। अपने रब के नज़दीक क्या थे, पसंदीदा थे, जी। मर्दिया जैसे अभी बताया आपको अल्ली इबारत के वक्त क्या असल में मर्दून था, अब दोनों वाव को जो है या से बदला गया, या का या में इदगाम हुआ और जो कसरा था ज़ाद पर उसको कसरा दे दिया गया की मुनासिबत से, तो मर्दू उनसे क्या हो गया, मर्दियन हो गया। अस्सलाम वालेकुम, ला तंसوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله।